रे। हाँ चढ़ान की टोटल ईल बन जाएगी, अब फायदा हो दिखा दो। और ये जगह छुटता है ना वो हाँ बहुत जोर लग रहा है। गिरना फायदो फायदा। हाँ? वो ठंडा पड़ा ही नहीं जा रहा। वो फ्री होता है जो लोग अगले ठंडा वो रही जो भी है तो मालूम।